बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। नई वीडियो के साथ मैं रहीम बाचा एक बार फिर आप सबकी खिदमत में हाजिर हूँ। इंशाल्लाह आज की वीडियो स्वात मोटरवे पलई एरिया की है। स्वात मोटरवे के दरमियान जो पहाड़ आया था पलई एरिया में, उसका वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। पहाड़ की कटाई रोड मुकम्मल हो चुका है। पहाड़ पर सिफ्टी के लिए जाल बिछा रहा है और कंक्रीट का काम भी हो रहा है। ये जाल इसलिए बिछा रहे हैं कि जब बारिश होगी उससे छोटे छोटे पत्थर सड़क तक ना गिरे, इसलिए ये जाल बिछा रहे हैं। और कंक्रीट का काम इसलिए हो रहा है कि छोटा सा दीवार बनेगा यहाँ पर। तो आज की वीडियो बस इतनी थी। मैं आप लोगों को वो जाल भी दिखाऊंगा कि किस तरीके से जाल जो है वो पहाड़ पर बिछा रहे हैं, और कंक्रीट का काम जो हो रहा है वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, इससे हमारी हौसला अफजाई होगी और हम आपके लिए अच्छी वीडियो बनाएंगे। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि हमारी नई वीडियो आप तक पहुंच सके।